अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मिस्टर निज़ाम ऑल पेट चैनल। मैं आपका दोस्त मोहम्मद निज़ामुद्दीन जुनैद दो बड़े फ्रेम के बकरियों की वीडियो के साथ हूँ। एक बड़े फ्रेम की है, एक शॉर्ट फ्रेम की है। ये देखिए आप, एक जेट ब्लैक है और एक दूसरी वाइट है जैसा सोजत वगैरह आती। दो भी मेरे प्लेटफॉर्म पे बिकने के लिए आए हुए हैं भाई। ये देखिए स्टेटस क्या है पता नहीं। ये बकरी में दूध आ रहा है अभी, अल्हम्दुलिल्लाह दूध अभी निथार के देखा मैं, दूध तो आ रहा है, कितना आ रहा पता नहीं। वो वाइट बकरी भी देख ले आप, बड़े फ्रेम में है। जस्ट मेरे पास आए, वीडियो बना रहा हूँ भाई। ये देखिए तो जो भी इंटरेस्टेड है आए मेरे फॉर्म पे देख ले। फॉर्म का एड्रेस है हैदराबाद ओल्ड सिटी, इंजन बॉडी से ऊपर आएंगे आप, वट्टापल्ली रोड पे प्रिंस होटल है। होटल के ऊपर ही फॉर्म है मेरा। आए देख के ले ले। जो ओनर है मैं नंबर दे दूंगा, रेट के ताल्लुक से आप बात कर लें। या सिंगल ब्लैक चाहिए तो उसके लिए बात कर ले, या फुल वाइट जो दिख रही है आपको बड़े फ्रेम की उसके लिए बात कर ले, या आप दोनों लेना चाह रहे हैं तो दोनों के लिए बात कर ले। ये देखिए जस्ट मेरे पास आए, वीडियो बनाया हूँ भाई, तो मज़ीद डिटेल आप उनसे ही ले लें। और जो चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें। अगर आपके भी जानवर हमारे प्लेटफॉर्म के ज़रिए बेचना है तो इस नंबर रहेगा 7989611900। कॉल करें, हमारा स्टाफ आके ले जाएगा, या आप लाकर छोड़ सकते हैं। जो भी चार्जेस वगैरह होंगे बता दिए जाएंगे।